أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم أحمد ربي الله خير مالك مصليا على النبي المصطفى وآله مستكملين شرفا وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم آج ہم انشاءاللہ سورہ یوسف کی ورس نمبر 4 آیت نمبر 4 سے ہم اس کو کنٹینیو کریں گے لاسٹ سیشن میں ہم نے اس کا جو کاز آف ریولیشن تھی اور کس وجہ سے سورہ یوسف اور کس سناریو کے اندر سورہ یوسف اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کی اور ایک طریقے سے ایک نعمت کے طور پہ گفٹ کے طور پہ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ سورت بھیجی اور آج کے سیشن میں انشاءاللہ ہم فردر جو بڑے چنے ہوئے موتی اللہ تعالیٰ نے سورہ یوسف کے اندر رکھے ہیں اس کو ہم کور کریں گے تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اذ قال یوسف لابیہ یا ابتی انی رأیت احد عشر کوکبا والشمس والقمر رأیتہم لی ساجدین اذکر یا محمد اس وقت کو یاد کرو جب یوسف علیہ السلام نے اپنے والد صاحب سے کہا یا ابتی اے میرے پیارے بابا جان انی رأیت احد عشر کوکبا یقیناً میں دیکھتا ہوں احد عشر گیارہ کوکبا ستارے اور ساتھ ساتھ کیا ہے والشمس والقمر اور سورج اور چاند کو دیکھتا ہوں رأیتہم لی ساجدین میں ان سب کو دیکھتا ہوں کہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں تو بڑی پیاری آیت ہے اور اس آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام اور ان کے خواب کا تذکرہ کیا اور یوسف علیہ السلام کی کیا آؤٹ کلاس پرسنالٹی اور ان کی جو ایک سگنیفیکنس ہے جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے دو لائنوں کے اندر سمجھایا جب ان سے پوچھا گیا دنیا میں بیسٹ لینیج کون سی ہے بیسٹ لوگ کون سے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الکریم ابن الکریم ابن الکریم ابن الکریم سب سے بہترین جو لینیج شجرہ نسب اور خاندان جو ہے وہ تو یوسف علیہ السلام کا ہے کیوں کیونکہ وہ عزت اور شرف والے ہیں اور عزت اور شرف والے کے بیٹے ہیں اور عزت اور شرف والے کے پوتے ہیں اور عزت اور شرف والے کے پر پوتے ہیں مطلب یوسف علیہ السلام
बेटे हैं याकूब अलैहिस्सलाम के, याकूब अलैहिस्सलाम बेटे हैं इसहाक अलैहिस्सलाम के, और इसहाक अलैहिस्सलाम बेटे हैं इब्राहीम अलैहिस्सलाम के। तो चार नस्लें, और माशाल्लाह प्रोफेसी जो है, जो प्रॉफिटहुड है, जो नबूवत है, वो इस लिनियज के अंदर, इस ख़ानदान के अंदर आती है। और तसलसल बाकी अंबियाओं में आप देखेंगे तो एक या दो या एक आपको इस तरह से मिलेंगे, किसी का बेटा मिल जाएगा तो बाप मिल जाएगा, जैसे दाऊद सलाम, सुलेमान सलाम, इस तरह मिल जाएंगे, लेकिन उसके बाद का हमें तस्करा नहीं मिलेगा। लेकिन ये सबसे बेहतरीन लिनियज है जो अल्लाह ताला ने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के साथ इसका तस्करा किया। और जब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को तस्करा करते हैं अल्लाह ताला, तो ये यहाँ पे ख्वाब बयान करते हैं जो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने देखा। तो ख्वाब, मैं हमेशा से कहता हूँ कि इस सूरत की जो खूबसूरती है वो अल्लाह ताला ने ख्वाब में रखी है। और एक शायर जो है वो बड़ा एक प्यारे तरीके से ख्वाब को डिस्क्राइब करते हैं, मैं ऐसे शख्स को जिंदों में क्या शुमार करूँ, मैं ऐसे शख्स को जिंदों में क्या शुमार करूँ जो सोचता भी नहीं, ख्वाब देखता भी नहीं। तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की जो स्टोरी और इनकी लाइफ शुरू होती है, इन हिज अर्ली चाइल्डहुड ही सॉ अ ड्रीम, एक ख्वाब वो देखते हैं कि मैंने 11 सितारे देखे और सूरज और चांद को देखा कि वो मुझे सजदा करें। तो हम में से आज कितने लोग हैं जो शायद ख्वाब देखने से डरते हैं, जो ख्वाब देखते ही नहीं, जिन्हें डर लगता है ख्वाब देखने से, और कभी इंटरनल फियर, कभी एक्सटर्नल फियर कि पता नहीं अगर हम ख्वाब देख लेंगे, ख्वाब का मतलब है बड़ा सोच लेंगे। अब एक छोटा सा बच्चा जिसके लिए कभी वलदा, कभी ग़ुलाम, या फिर यरता वयल आपके अल्फाज आते हैं सूरह यूसुफ़ में, कि मतलब छोटा, जिसकी एज को डिफ़ाइन नहीं किया गया सूरह यूसुफ़ के अंदर, अल्लाह ताला ने वही में हमें कोई, और आखिरी वही के अंदर हमें कोई डिटेल एक्सप्लेनेशन नहीं दी इसके बारे में। तो हम कुछ करीनों से कुछ उनकी कुछ एज को समझने की कोशिश करेंगे, मतलब टीन एज भी नहीं थी एक तरीके से। तो उसके अंदर एक बच्चा ख्वाब देखता है, तो कहने की बात यह है अल्लाह ताला किसी को ख्वाब दिखा दे, कोई ख्वाब आ जाए, ये कोई छोटी मोटी बात नहीं होती, ये बहुत बड़ी बातें होती हैं। अल्लाह बग़ैर सबब के, बग़ैर प्रोसेस के, और बग़ैर कोई ख़ास चीज़ देखे हुए अल्लाह किसी इंसान, किसी शख्सियत को कोई चीज़ अदा नहीं करता। उसके लिए कुछ होना पड़ता है, कुछ देखना पड़ता है, कुछ सोचना पड़ता है। तो ख्वाब का मतलब क्या है, ख्वाब का अगर मुतरादिफ़ निकालें बड़ी सोच, ख्वाब का अगर सनम निकालें हम तो बड़ा एम्पायर, बड़ा बनाना, बड़ी सोच रखना। तो हम में से बहुत सारे लोग हैं जो सिर्फ इसी चीज़ को फुलफ़िल नहीं कर सकते, हम बड़ा ख्वाब नहीं ले सकते जैसा कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा। और इस ख्वाब की खूबसूरती क्या थी, इस ख्वाब की खूबसूरती ये थी कि अल्लाह ताला ने इस ख्वाब के अंदर सब कुछ डिफ़ाइन कर दिया, बता दिया कि तुम आज छोटे से हो और तुम्हारी सराउंडिंग में आज कुछ भी नहीं है, लेकिन एक दौर ऐसा आएगा कि तुम्हारे माँ बाप और तुम्हारे जो सिबलिंग्स, तुम्हारे जो भाई हैं, वो सब तुम्हारे मोहताज होंगे। तो एक छोटा सा बच्चा जिसके मुकाबले में, जो उसके बहन भाई हैं, जिसको कुरान कहता है कि वनहनु उस्बा, वो अपने आप को उस्बा कहते थे कि हम बड़ी मजबूत जमात है, वो ये ख्वाब देखे, अभी इसकी जो इंटरप्रिटेशन है, अभी इसकी जो ताबीर है वो हुई नहीं है, अभी होना बाकी है, लेकिन ख्वाब तो है ना कम से कम। तो ये आयत हमें क्या मोटिवेशन देती है, ये आयत हमें क्या सिखाती है कि हम सबको ख्वाब देखने चाहिए। और इंशाल्लाह हम आगे जाएंगे जो फर्दर जो इसकी आयत है, जहाँ ख्वाब की ताबीर याकूब अलैहिस्सलाम बताते हैं कि ख्वाब जब देखता है ना एक इंसान तो उसकी प्राइस क्या होती है। तो थोड़ा सा आज हम डिस्कस करते हैं इसके बारे में। ख्वाब हमारी सोसाइटी के अंदर हमेशा से एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट और टॉपिक रहे हैं, और मुख्तलिफ़ किस्म के लोग हैं जो इसके बारे में डिफरेंट ओपिनियंस रखते हैं। तो ख्वाब की जो ना डिफरेंट अकसाम और टाइप्स होती हैं, पहला जो ख्वाब होता है उसको हम कहते हैं हदीसुन नफ्स, ये इंसान की, इंसान के नफ्स के साइकोलॉजिकल एलिमेंट्स के थ्रू, नफसानी एलिमेंट से इसको ख्वाब आता है एक इंसान को, इसको हदीसुन नफ्स कहते हैं कि नफ्स का एक ख्वाब दे देना आपको, और वो किसी भी एक्स वाई जेड रीज़न की वजह से हो सकता है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि आप एक चीज़ बहुत ज़्यादा किसी चीज़ में इन्वॉल्व होते हैं, सोच रहे होते हैं, उसी में सो जाते हैं, तो आपका जो नफ्स है आपको वही ख्वाब दिखाता है। या फिर बहुत सारे लोग किसी इश्क में मुब्तला होते हैं
तो उनकी शायरियाँ भी अगर आप सुने, उनकी बातें भी आप सुने, तो उनको ख्वाब में सिर्फ और सिर्फ जो है ना वो लैला दिख रही होती है। तो ये सारे जो ख्वाब होते हैं इनको हम कहते हैं हदीस नफ्स। इनका किसी रियलिटी से, किसी अच्छाई से, किसी बुराई से कोई लेना देना नहीं इसका। बस ये आते हैं और ये चले जाते हैं। और कभी कभी इनको हम जो है अज़गास व अहलाम भी कहते हैं, मिले जुले ख्याल भी कहते हैं इनको। दूसरा जो आता है थोड़ा सा थ्रेटनिंग है, उसे हम कहते हैं तख्वीफ शैतान। ये ख्वाब वो होते हैं जो शैतान की तरफ से आपको गम, मलाल और डराने के लिए आते हैं। कभी कभी ये शहवत के एस्पेक्ट से भी होते हैं। इंसान जो है ना एक फौश ख्वाब देखता है, और कभी कभी ऐसे लोगों को देखता है उन ख्वाबों के अंदर कि वो एक ऐसा अमल कर रहे हैं जिसको इंसान अपनी जागती हालत में सोचने से भी कतराता है, घबराता है, लेकिन वो ख्वाब आता है। और ये सारे ख्वाब क्या होते हैं? शैतानी ख्वाब होते हैं। और कभी कभी एक इंसान, इनके शैतान जो है ना वो करीन भी है, मतलब बड़ा आपके हमेशा साथ रहने वाला भी है, तो उसको आपकी वीकनेसेस और लूप होल्स पता होते हैं। तो वो आपको ऐसे ख्वाब भी दिखाता है जो आप कभी सोचने से भी कतराते हैं। ऐसे फियर्स इंसान के इंटरनल जो उसने किसी को बताए नहीं होते, बस वो उसके अंदर होते हैं, और उसको वो चीज़ छिन जाने से या वो चीज़ फेस करने से उसको बड़ा डर लगता है। तो ऐसे ख्वाब भी शैतान उनको दिखाता है। और हमारी जो माशरे की जो ख्वातीन हैं माशाल्लाह, उनको शादीशुदा ख्वातीन, उनको जो ख्वाब आते हैं ज़्यादातर शौहर को वो किसी के साथ देख रही होती हैं, तो ये भी बड़ा एक एलिमेंट होता है ख्वाबों का। शैतान उनको क्योंकि ये उनका एक बड़ा एक डीपेस्ट फियर होता है कि उनका शौहर जो है ना वो दूसरी शादी ना कर ले या फिर कुछ और ना हो जाए, तो उनको ऐसे ख्वाब बड़े ज़्यादा दिखते हैं। और उसके बाद फिर जो हस्बैंड होता है उसकी शामत और फेंटी लगना शुरू हो जाती है। अब वो कैसे बताए बेचारा कि भाई ये जो ख्वाब है ये अल्लाह की तरफ से नहीं है, ये इनफैक्ट आपके नफ्स की तरफ से भी नहीं है, ये प्योर शैतानी ख्वाब है जिसको आपने इग्नोर करना है। अच्छा, तीसरा जो ख्वाब होता है वो होता है अल्लाह की तरफ से खुशखबरियाँ होती हैं। और इसको कुरान ने भी एक आयत में बयान किया गालिबन, व अबशरू बिल जन्नत अल्लती कुंतुम तुआदून, के इंसान को दुनिया के अंदर कुछ खुशखबरियाँ मिलती हैं, एक खुशखबरी उसको ख्वाब के अंदर ही मिलती है। और यही नेक ख्वाबों के बारे में अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, और रुयल हसनतु मिन रजुलिस सालिह, एक नेक आदमी का अच्छा ख्वाब। इससे क्या मतलब है? ज़रूरी नहीं है नेक आदमी को सिर्फ अच्छे ख्वाब आएँ, बुरे ख्वाब भी आ सकते हैं। तो अल्लाह के रसूल फरमाते हैं नेक आदमी नेक ख्वाब देखे, जुज़ उम मिन सित्तती व अरबईन जुज़ा, तो ये नबूवत के 46वें हिस्से में से एक हिस्सा है। नबूवत के 46 मतलब 46 पार्ट अगर हम करें नबूवत के, लेट मी एक्सप्लेन। नबूवत जो है ना, जो अल्लाह के रसूल के पास आई या और अम्बियाओं के पास आई, तो जितनी वो सच्ची है तो उसको आप 46 पीसेस में डिवाइड कर दें, तो उसमें से जो उसका 46 जो पार्ट है ना सबसे लीस्ट, वो जितना सच्चा और जितना एक्यूरेट हो सकता है उतने जो सच्चे ख्वाब सच्चा इंसान जब देखता है तो वो ख्वाब भी उसके उतने ही सच्चे होते हैं। और अल्लाह के रसूल एक और हदीस फरमाते हैं कि ये जो खुशखबरियाँ जो थी ना सबके सब ख़त्म हो गई सिवाय नेक ख्वाबों के जो नेक इंसानों को आते हैं। तो ये जो ख्वाब होते हैं ये बहुत मैटर करते हैं। और हम में से बहुत सारे लोग बहुत सारी गलतियाँ करते हैं ख्वाबों के एस्पेक्ट से। उनमें से एक हदीस मैं आपको सुनाऊँ, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि रुया अला रिजली तौइरिन, ये जो ख्वाब एक इंसान देखता है, एक मोमिन ने ख्वाब देखा, अब वो एक्स वाई ज़ेड जो भी था, तो अल्लाह के रसूल सल्लम फरमाते हैं, सही इब्ने अब्बान की रिवायत है, कि वो परिंदे के पंजे के अंदर होता है, मालम युअबर अलैहि फ़ैदा उबिरत वक़ाद, जब तक कि उसकी ताबीर उसकी इंटरप्रिटेशन ना कर दी जाए। जैसे ही आपने उसकी ताबीर बयान कर दी तो परिंदा समझे पंजे में है और उसको वहीं पे वो छोड़ देगा। मतलब जिस तरह जो आपने ताबीर बयान कर दी वही उसकी ताबीर समझी जाएगी। फिर मैं रिपीट करता हूँ, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं अर्रुया अला रिजली तौइरिन, जो ख्वाब एक इंसान देखता है वो ख्वाब परिंदे के पंजे के अंदर होता है, मालम युअबर अलैहि, जब तक कि उसकी ताबीर ना कर दी जाए, फ़ैदा उबिरत, जब उसकी ताबीर कर दी जाएगी, वक़ात, तो वही चीज़ वाक़ हो जाएगी, उसी तरीके से वो ख्वाब फिर आगे चलेगा। तो इसी वजह से हमें अपने ख्वाबों के बारे में बड़ा देखभाल के चलना चाहिए कि हम ख्वाब क्या देख रहे हैं। फ़र्स्ट ऑफ ऑल हमें उसको डिफ्रेंशिएट करना चाहिए कि हम किस तरह के ख्वाब देख रहे हैं, क्या ख्वाब देख रहे हैं। जैसा कि मैंने 3 टाइप्स बताई,
एक वो जो नफसानी ख्वाब होते हैं, दूसरा शैतानी ख्वाब होते हैं, तीसरा रहमानी ख्वाब होते हैं। तो इनकी इन तीन कैटेगरीज में अपने आप को आपने रखना है। अच्छा, अब सवाल ये है कि अगर हम अच्छा ख्वाब देख लें तो क्या करें। तो अल्लाह के रसूल सल्लम इसका सलूशन ये देते हैं, अरुयल हसनतु मिनल्लाह, जो सच्चा और जो अच्छा ख्वाब होता है वो अल्लाह की तरफ से होता है। और उसके अंदर जो सच्चा अच्छा या फिर नेक ख्वाब जो होते हैं ना, इसको हम कैसे डिफ़ाइन करते हैं, ख्वाब के अंदर एक फीलिंग होती है। कभी कभी आप नेक या सच्चा ख्वाब देख रहे होते हैं और वो बड़ा खौफनाक होता है, लेकिन आपको डर नहीं लगता उस ख्वाब से, उस नींद की हालत में। तो ये हमारे पास एक साइन, एक सिम्टम होता है कि वो नेक और अच्छा ख्वाब है। दूसरी बात यह कि फजर और तहज्जुद के वक्त में जो ख्वाब आते हैं, उसके बारे में भी जो मुअब्बिरीन हैं वो कहते हैं, ख्वाब की ताबीर करने वाले, कि ये भी सच्चे ख्वाब होते हैं। या फिर फजर के बाद का टाइम भी जब होता है, इंसान फजर पढ़ के कभी सो जाता है, तो उस वक्त भी उसको सच्चे ख्वाब आते हैं। तो अल्लाह का रसूल फरमाते हैं, फ़ैदा रुआ अहदुकुम मा युहिब्बु फला युहद्दिथ बिही इल्ला मा युहिब्बु, कि जब एक इंसान एक ऐसा ख्वाब देखे जो उसको बड़ा पसंद हो, मतलब उसमें कोई खुशखबरी उसकी छुपी हुई हो, जाए उसको लगे कि इसके अंदर उसकी बहुत बड़ी कोई सक्सेस, कोई फला, कोई कामयाबी छुपी हुई है, तो फला युहद्दिथ बिही, अल्लाह के रसूल कहते हैं कि तुम उसको बयान नहीं करना, इल्ला मा युहिब्बु, मगर सिर्फ उन लोगों को जिनको तुम अपना खैर ख्वाह समझते हो। या फिर एक रिवायत में आता है, इल्ला लबीबन, मगर वो जो अक़ल वाले लोग होते हैं, हबीबन, लबीबन वो हबीबन के अल्फाज हैं, या तो लबीब हो इंसान, बड़ा अक़ल, एक वाइज इंसान हो, उसको आपने वो ख्वाब बताना, ताकि वो उसकी इंटरप्रिटेशन बताए आपको, उसको वो उसकी तफसीर समझाए आपको, उसकी तावील समझाए आपको, या फिर आप उसको बताते हो जो ख्वाबों की ताबीर तो नहीं जानता लेकिन आपका खैर ख्वाह ज़रूर है, आपका बुरा नहीं चाहता। तो अच्छा ख्वाब जब भी देखें आपने ये काम करना है। और वो हदीस भी याद रखनी है कि वो परिंदे के पंजे में होता है। दूसरी बात ये है, वाइदा रुआ मा यकरहू, और अल्लाह के रसूल फरमाते हैं जब तुम वो देखो जो तुम नापसंद करते हो, फलयतअव्वद बिल्लाहि मिन शर्रिहा, तो तुम क्या करो, सबसे पहला काम अल्लाह की पनाह मांगो उस ख्वाब से, और फिर क्या है, वमिन शर्र शैतानी, और शैतान के शर से पनाह मांगो, और तीसरा काम क्या करो, वलयत फिल सलासन, और तीन दफ़ा तुम जो है ना अपने बाएं तरफ जो है थुतकार दो इस तरह। और चौथा काम क्या कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लम, वला युहद्दिस बिहा अहदन, और चौथा काम तुमने ये करना है कि तुमने उसको किसी को बताना नहीं, ठीक है जी। और ख़ास तौर पे ऐसे लोगों को जो आपके आपकी बातों को मजाक में लेने वाले हों या फिर उसको लीक करने वाले हों, तो आपने बुरा ख्वाब एक तरीके से अपने महबूब को भी नहीं बताना। बुरा ख्वाब आपने सिर्फ ताबीर के लिए कभी पूछना हो तो आप पूछ सकते हैं, इसके अलावा आपने और बहुत सारे और इन ख्वाबों को आपने फर्दर डिस्कस नहीं करना। तो फिर मैं रिपीट कर देता हूँ, बुरा ख्वाब देखें अल्लाह की पनाह मांगे, पनाह में आए, नंबर टू शैतान के शर से पनाह मांगे, नंबर थ्री तीन दफ़ा लेफ्ट पे थुतकार दें, नंबर फोर आपने उस ख्वाब को बयान नहीं करना, और एक रिवायत में आता है दूसरी कि अगर आप जिस पहलू पर सो रहे हैं, जिस करवट पर सो रहे हैं, उस करवट को आप चेंज कर दें। कभी कभी ऐसा होता है शैतान जो है ना वो ख्वाब दिखाना छोड़ता नहीं है। तो बुखारी की रिवायत है ये, बिल्कुल सही रिवायत है। तो ये ख्वाब जो होते हैं ना अल्लाह की तरफ से बहुत मैटर करते हैं कि किस किस तरीके से आगे क्या होने वाला है। और बहुत सारे लोग जो बहुत सारी रूहानी मसाइल के अंदर फंसे हुए होते हैं, कभी कभी सपोज़ मतलब किसी का नज़र है या किसी का जादू का मसला है, जिन्नात का मसाइब है, तो उनको बड़े अजीब व गरीब किस्म के ख्वाब जो है ना आना शुरू हो जाते हैं, और बड़े ये यूनिवर्सल किस्म के ख्वाब होते हैं। मतलब तो किसी इंसान का अपने आप को डूबता हुआ देखना, कब्रिस्तान में देखना, गिरता हुआ देखना, या किसी खूनख्वार जानवरों का देखना, तो ये बड़े अलार्मिंग और थ्रेटनिंग ख्वाब होते हैं। इनको आप जो है ना इग्नोर नहीं कर सकते, ये किसी फजूल में आते हैं। इसी तरीके से अच्छा जी, इसी तरीके से आपका इंसान का किसी पर जादू हो जाएगा तो वो जादू वाले इंसान को देखना, तो ये भी सब इंसान देख सकता है। इसी तरीके से छुपकलियों का, सांपों का देखना, तो ये अल्लाह ताला की तरफ से निशानियाँ होती हैं, सिम्टम्स होते हैं, जो अल्लाह ताला एक इंसान को इंडिकेट कर रहा होता है कि आपने क्या चीज़ देखी है, क्या चीज़ नहीं देखी। तो इन शॉर्ट क्या आपने अपने ख्वाबों को इग्नोर नहीं करना, और उसको आपने सही तरीके से कैटर करना है कि ये किस कैटेगरी का ख्वाब है, उसको चैनलाइज करना है, नफसानी है, फिर रिपीट कर रहा हूँ, शैतानी है या रहमानी है। इसी तरीके से जब ख्वाब की ताबीर के बारे में आते हैं
तो एक बहुत बड़ा तारीख़ के अंदर एक नाम गुजरे हैं, वो इब्न सीरीन रहिमहुल्लाह का है। बसरी थे ये और बहुत किबार फुकहा में से और किबार मुअब्बिरीन में से हैं, पाइनियर माने जानते जाते हैं ख्वाब की ताबीर में। तो उनकी मैं एक स्टोरी आपके सामने रखता हूँ, एक किस्सा ख्वाब की ताबीर के हवाले से, फिर हम आगे चलेंगे। वो कहते हैं कि जा रजुल इला इब्न सीरीन, एक शख्स जो है ना वो इब्न सीरीन के पास आया और आके उसने कहा कि मैं ख्वाब में देखता हूँ कि मैं अज़ान दे रहा हूँ। तो उन्होंने उनके ख्वाब की ताबीर बताई कि तुम अनकरीब बैतुल्लाह का हज करोगे। इसी तरीके से मैं आता हूँ आखिर, दूसरा एक शख्स आया, उसने भी वही सेम ख्वाब बताया कि मैं देखता हूँ ख्वाब में कि मैं अज़ान दे रहा हूँ, लेकिन उसकी जो इंटरप्रिटेशन थी, उसके जो ताबीर थी, वो इब्न सीरीन ने डिफरेंट बताई और कहा कि अनकरीब तुम्हारा जो हाथ है वो काट दिया जाएगा। तो उनसे पूछा कैफा फ़र्रक्ता बैनहुमा, आपने इन दोनों ख्वाबों के दरमियान फ़र्क कैसे किया, ख्वाब तो दोनों एक थे, वो जो इंसान था वो भी अज़ान दे रहा है, ये वाला इंसान ये भी अज़ान दे रहा है, तो आखिर आपने कैसे उसके अंदर डिफ्रेंशिएट कर लिया। तो उन्होंने कहा जो पहला वाला शख्स था उसका जो हुलिया था, उसका जो बात करने का सलीका और ढंग जो था बड़ा सॉलिह अच्छा था, तो उस अज़ान देने का जो की वर्ड था मैंने कुरान से ये निकाला, वह अज़्ज़िन फ़िन्नास बिलहज, अल्लाह ताला कहते हैं और लोगों में आप जो है ना हज की मुनादी कर दें कि ये हज का टाइम है, तो हज का आप ऐलान कर दें। तो अज़ान देने की ताबीर उन्होंने अच्छे इंसान की है कि तुम हज करोगे, और यही वर्ड अज़्ज़िन जो है कुरान में इसी सूरह यूसुफ़ के अंदर थोड़ा डिफरेंट तरीके से आया है, वो क्या है, सुम्मा अज़्ज़ना मुअज़्ज़िनुन, वही वर्ड अज़्ज़ना या अज़्ज़िन, सुम्मा अज़्ज़ना मुअज़्ज़िनुन अय्यतुल अय्यर इन्नकुम लसादिकून। जब राशन लेके यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाई वापस जाने लगे तो एक अज़ान देने वाले ने, एक पुकारने वाले ने पुकारा अय्यतुल अय्यर, ए काफ़िले वालों इन्नकुम लसारिकून, तुम तो असल में चोर हो, यकीनन तुम लोग चोर हो। तो चोर के क्या होते हैं, हाथ काटे जाते हैं। तो इसी बिहाफ पे कुरान की दो आयतें सेम ख्वाब के लिए डिफरेंट इंटरप्रेट की गई, और एक को बोला गया कि तुम हज करोगे और एक को बोला गया कि तुम्हारा हाथ काटा जाएगा। तो इसी वजह से ख्वाब कौन देख रहा है, किस टाइम में देख रहा है, सर्दियों में देख रहा है और गर्मियों में देख रहा है, बाहर का मौसम है, ये सब चीज़ें बहुत मैटर करती हैं। और इंशाल्लाह आगे इसी सूरत के अंदर एक यूसुफ अलैहिस्सलाम का ख्वाब है, एक आपका दो ख्वाब आपके जो है ना और आएंगे, जो जेल के अंदर जो दो लोग देखेंगे, या साहिबा सिजन जिसको कहा जाता है, कैद के साथी जो होते हैं यूसुफ अलैहिस्सलाम के। नंबर फोर्थ जो ख्वाब है वो बादशाह देखेगा। तो ये चार ख्वाब हैं जो सूरह यूसुफ में जिसका तस्करा किया गया है। तो आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं औल या बुनैया, जैसे ही यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने बाप को ये ख्वाब बताया कि मैं 11 सितारे देखता हूँ और मैं सूरज और चाँद को देखता हूँ, तो उन्होंने फौरन एक बात बोली, या बुनैया, ए मेरे बेटे, ए मेरे छोटे बेटे, या ए मेरे प्यारे बेटे, ला तक्सुस रुया का अला इख्वतिक, तुम अपने ख्वाब को मत बयान करना अपने भाइयों को, मतलब अपने भाइयों को तुमने बिल्कुल आगाह नहीं होने देना इस ख्वाब के बारे में, फ़याकीदू लगा कैदा, वो फिर तुम्हारे बारे में बहुत बुरी चाल चलेंगे। वो तो है ही है, इन्ना शैतान इंसान अदुव मुबीन, शैतान क्या है, शैतान यकीनन इंसान का खुला दुश्मन है। तो ये ख्वाब सुनते याकूब अलैहिस्सलाम ने उनको बयान किया, और इसमें जो है ना याकूब अलैहिस्सलाम के खुद नबी थे और एक ऐसा इल्म उनके पास था जिसको हम अताई नहीं कहते, जिसको हम कस्बी नहीं कहते, जिसको हम अताई कहते हैं। मतलब नबूवत एक ऐसा इल्म है जो इंसान अर्न नहीं कर सकता, जिसको इंसान सीख नहीं सकता, ये तो बस अल्लाह ताला की अता होती है। अल्लाहु यालमु हैथु यजअलु रिसालता, अल्लाह जानता है किसको नबी बनाना है और कहाँ नबूवत देनी है, ये अल्लाह ताला के इख्तियारात में से, इसका कोई क्राइटेरिया, इसका कोई रूट मैप या इसका कोई करिकुलम नहीं होता। तो उन्होंने सुनते ही पहली बात ये बोली, ला तक्सुस रुया का, तुमने बयान नहीं करना अपने ख्वाब को। तो इसके अंदर जो एक विजनरी पेरेंटिंग का एलिमेंट सबसे पहले खुलता है कि एक बाप कितना विजनरी होता है, और मैं ये समझता हूँ कि चाइल्ड एजुकेशन से पहले इंसान के जो पेरेंट्स हैं उनको एजुकेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि माँ बाप अगर एजुकेट नहीं होंगे तो बच्चा भी अच्छा नहीं पढ़ सकता, बच्चा भी दूर अंदेज नहीं हो सकता। तो माँ बाप का इल्म ज़्यादा ज़रूरी है, माँ बाप का एजुकेट होना ज़्यादा ज़रूरी है बनिस्बत के जो है ना बच्चे का।
और हम ये समझें कि अगर हम पढ़ रहे हैं तो हम अपने बच्चों के लिए पढ़ रहे हैं, अपनी फ्यूचर जनरेशन के लिए पढ़ रहे हैं, और हमारी जो जनरेशन पढ़ रही है वो अपने लिए नहीं पढ़ रही एक तरीके से, वो अपनी फ्यूचर जनरेशन के लिए, नेक्स्ट जनरेशन के लिए पढ़ रही है। तो ये विजनरी पेरेंटिंग स्टार्ट होती है, वरना कोई और इंसान एक्स वाई जी होता तो वो तो जो है ना जनाबे वाली फेसबुक के ऊपर स्टेटस लगा देता, हाँ जी मेरे बेटे ने जो है ना ये किया वो देखा ये देखा। और मैंने पाकिस्तान के कुछ लोगों को मैंने देखा है, अल्लाह ताला रहम फरमाए, ठीक है जी आपने आईफोन एक्स ले लिया और आपने बकायदा इश्तहार लगा लिया, जी हम जो है ना आईफोन एक्स लेने के ऊपर मुबारकबाद पेश करते हैं फलां फलां लोगों को, तो हेलो ऐसा शो ऑफ। इस तरीके से मैंने बहुत सारे शहर जब घूमे पाकिस्तान के, हंसी भी आई, कुछ लोगों ने अपने घरों के बिलबोर्ड लगाए हुए हैं जी फलां जो फलां फलां इब्न फलां जो साहब हैं वो इधर रहते हैं, मतलब हेलो। तो इसकी इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं थी। तो हम अगर होते तो हम शायद ढिंडोरा बहुत ज़्यादा पीटते, लेकिन याकूब अलैहिस्सलाम ने हिकमत क्या दिखाई, ला तख़सुस रुया का, तुमने अपने ख्वाब को बयान नहीं करना। तो इससे जो है ना एक एलिमेंट ये खुलता है कि हमने अपने आप को जो है ना छुपा के रखना है बहुत ज़्यादा, और इन शॉर्ट अपनी ख़ास तौर पे जो ब्लेसिंग्स हैं जो नेमतें हैं उसको भी छुपा के रखना है। और इसके बारे में एक रिवायत आती है मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हु से, वो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं इस्तईनु अला क़ज़ाई हवाइजकुम बिल कितमानी, तुम अपनी ज़रूरियात को जो पूरा करने में पता है किस चीज़ से हेल्प करो, हेल्प लो कितमान से, छुपाने से। तुम कोई गोल सेट कर रहे हो लाइफ के अंदर, तुम ज़िंदगी में कुछ बनना चाहते हो आगे, लेट्स कीप इट सीक्रेट, छुपा लो, हाइड इट, मेक इट अ सीक्रेट, इसको सीक्रेट बनाओ, इसको छुपाओ, इसको तुमने बयान नहीं करना हर किसी को, तुम क्या कर रहे हो क्या नहीं कर रहे। इससे ये कायदा भी निकलता है कि हर चीज़ हर किसी को बताने की नहीं होती, और इनफैक्ट कभी कभी आपके जो ख्वाब या आपके गोल्स जो होते हैं या जो आप पॉजिटिव काम कर रहे हैं लाइफ के अंदर या कोई ऐसा काम कर रहे हैं जिससे आपको बड़ी इन्हांसमेंट मिल रही है, चाहे वो आपकी सेल्फ ग्रूमिंग का हो, सेल्फ डेवलपमेंट से रिलेटेड हो, या आपके एजुकेशन हो, या फैमिली के एस्पेक्ट से हो, या फिर आपकी जो है कारोबार के एस्पेक्ट से हो, इन शॉर्ट कोई भी एलिमेंट हो जिसमें आपकी ग्रोथ हो रही हो, उसको आपने क्या करना है, कितमान, छुपाना है। अल्लाह के रसूल सल्लम का हुक्म है तुम्हें छुपाना है उसको। और आगे अल्लाह के रसूल सल्लम बड़ी एक प्यारी बात करते हैं, फ़ैन्ना कुल अज़ीन नेअमतिन महसूदुन, क्योंकि हर नेमत वाली जो चीज़ होती है ना उससे हसद किया जाता है, मतलब हर वो इंसान जिसके पास नेमत हो और हर वो इंसान जिसके पास मतलब वो नेमत वाला हो और उसके पास नेमत हो, दोनों चीज़ें, तो नेमत से भी हसद किया जाता है और नेमत वाले से भी हसद किया जाता है, और हसद का अंजाम क्या होता है वो आपने आगे देख लेना है, बड़ा ख़तरनाक है। कि आपने उस एलिमेंट के साथ आप कोई सोसाइटी रहने नहीं देगी, क्योंकि आप ग्रोथ की तरफ जा रहे होंगे, आप एक्सपोनेंशियल ग्रोथ की तरफ जा रहे होंगे, और आप ना दिन देखेंगे ना रात देखेंगे, और आप किसी मकाम पे जा रहे होंगे तो वो फिज़िकल एस्पेक्ट से आपको मारने की गिराने की कोशिश करेंगे, या कुछ नहीं कुछ नहीं, तो एक स्पिरिचुअल एस्पेक्ट है जैसे नज़र कहते हैं, कुछ नहीं लीस्ट ये होगा कि नज़र जो होगी ना वो ख़त्म हो जाएगी। और मैंने कितने ऐसे लोगों को देखा, और मेरे ज़ाती तजर्बात भी हैं, मुशाहदात भी हैं, कि आप एक चीज़ को छुपा दें और फिर आप उसको करते रहें, वो कुछ भी हो, उसका आपकी सेहत से ताल्लुक़ हो, उसके आपके ख़ानदान से ताल्लुक़ हो, उसका आपके पढ़ने से ताल्लुक़ हो, उसकी आपकी इबादत से ताल्लुक़ हो, उसके आपके मामलात से, आपके कारोबार से ताल्लुक़ हो, या आपके फैमिली रिलेशनशिप से ताल्लुक़ हो, आप उसको छुपा के रखें। जितना आप उसको ज़्यादा छुपाएंगे आप यकीन नहीं करेंगे उसके अंदर उतनी कंसिस्टेंसी रहेगी, और वो धक्कों के साथ लड़ पड़ के किसी ना किसी तरीके से वो चीज़ होती रहेगी। लेकिन जैसे ही आप एक चीज़ को पब्लिक करेंगे, बिलीव मी और नॉट, बहुत जल्दी वो चीज़ ख़त्म हो जाएगी। और मैंने बहुत सारे लोगों को गिरते हुए देखा है, एक मेरे पास एक साहब आए, बड़ा अच्छा उनका कारोबार था, लाहौर के रहने वाले थे, गाड़ियाँ एक्सपोर्ट करते थे, और एक एक गाड़ी पर उस ज़माने में दो दो तीन तीन लाख रुपये कमा रहे थे वो, बड़े अर्ली स्टेज जब जापनीज़ कार इम्पोर्ट होती थी। तो दो पार्टनर्स थे, बड़ा कह रहे हैं हमने अन्ना पैसा कमाया हमने ज़बरदस्त। तो कह रहे हैं हमने सोचा कि यार किसी और को भी हम पार्टनरशिप में ले लें, एक बंदे को हमने पार्टनरशिप में लिया, जाहिर सी बात है आप किसी को पार्टनरशिप के अंदर ले रहे हैं तो आपको सारी चीज़ें उसको बतानी पड़ेंगी, जी हम ये जो है ना प्लान्स हमारे पास हैं और ये सब चीज़ें हम कर रहे हैं। जब उसने प्रॉफिट रेशियो देखा ना तो उसने कहा यार तुम लोग तो बहुत कमा रहे हो, तो थोड़ा सा कैलकुलेट किया होगा लाइफ में कि हाँ भाई तुमने इतना इतना बनाया होगा, इतनी गाड़ियाँ इंपोर्ट की हैं, तो 6-8-10 करोड़ तुम तो वैसे ही बना चुके हो।
ये उसने जैसे ही कैलकुलेट किया तो उसके ये हॉ निकलनी थी बस उसकी। और उसके बाद वो खुद कहता है कि मैं और मेरा पार्टनर, हम दोनों उस ऑनलाइन जो हमारी जो जूम पे या किसी भी मीटिंग चल रही थी वीडियो चैट, कह रहे उसके बाद हम घर नहीं जा सके सही तरीके से। कह रहे मेरा जो पार्टनर था वो तो वहीं गिर गया उस हॉ के बाद। कह रहे बस मैं बड़ी मुश्किल से घर गया हूँ, और 3 साल हो गए आज उस शख्स को, और अभी तक मेरे ख्याल में वो बंदा उस तरीके से सेटल नहीं हो सका, पनप नहीं सका आज तक। अब बेचारा वो करोड़ों कमाने वाला शख्स छोटी सी 25-40 हज़ार की जॉब कर रहा है। ये सब क्यों हुआ बताने की क्या ज़रूरत थी, खामोश रहते। तो इससे एक और बड़ा प्यारा क्राइटेरिया निकलता है, अपनी ज़िंदगी को ना यहाँ बनाएं, अपनी ज़िंदगी इस दिल के अंदर जिए, आपकी खुशी भी इस दिल में होनी चाहिए, आपका गम भी इस दिल के अंदर होना चाहिए। और अपनी फैमिली को भी यही सबक दें कि आपने लोगों के साथ नहीं ज़िंदगी गुजारनी, आपने अपने आप के साथ ज़िंदगी गुजारनी है। लोगों के साथ हम मामला रखते हैं, दोस्तों के साथ, ख़ानदान वालों के साथ, जब वो अल्लाह है, अल्लाह ने बोला है कि आपने क़तर रहमी नहीं करनी, तो उनके साथ आपने एक लेवल, एक एलिमेंट देना है। लेकिन जो बहुत बड़ी बड़ी इन्जॉयमेंट्स और बहुत बड़े बड़े जो गम हैं वो इंसान की इस ज़िंदगी, इस दुनिया में होने चाहिए, वो बाहर की दुनिया में नहीं होने चाहिए। क्योंकि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं फ़ैन्ना कुल्ल ज़ी निअमतिन महसूदुन, यू नेवर नो कौन आपसे जेलस हो, शायद आपका भाई जेलस हो, शायद आपकी बहन जेलस हो जाए, या फिर आपका कोई बड़ा पक्का सच्चा जो आपका बड़ी है वो आपसे जेलस हो जाए, यू नेवर नो। तो आपने बड़ी कैलकुलेशन, बड़े नाप तोल के बाद आपने लोगों को बातें बतानी है, और सारी इन्जॉयमेंट, सारा मज़ा आपने इस दिल की दुनिया में करना है, बाहर की दुनिया में नहीं करना। तो अब आप सोचें कि हम कितनी गफलतों की ज़िंदगियाँ गुजार चुके, जब हमने अपना बहुत कुछ अपने सोशल मीडियाज़ के ऊपर, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे, स्नैपचैट पे हमने पब्लिक कर दिया, और आज जो हमारी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा बेसुकूनी भी है ना, शायद इसी वजह से कि हम लोगों के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं जिनका काम पॉजिटिव भी होंगे, मैं बिल्कुल इरेडिकेट नहीं कर रहा, लेकिन मेजोरिटी जो होती है ना उनके अंदर हसद वाला एलिमेंट आ ही जाता है। अब हाबिल काबिल का किस्सा देख लें, मतलब छोटी सी बात के ऊपर हसद हो गया, कुछ भी, सगे भाई थे हालांकि, कत्ल तक चली गई बात। यहाँ पे भी देखें आप, मतलब कोई इतनी बड़ी बात नहीं थी, लेकिन क्या है कि वो हसद था, तो वो हसद उनको कहाँ से कहाँ ले गया, मतलब भाई को कुएं में डाल के आ गए, अपने से जुदा कर दिया। तो इसमें एक एलिमेंट तो जो है ना वो उनका है जी, वो नेगेटिव है, लेकिन हमारा जो एलिमेंट है, जो हमारा काम है करने का, वो हमने भरपूर तरीके से करना है, तो हम इन सब एलिमेंट्स को इग्नोर नहीं कर सकते। इसके अलावा मैं उन लोगों से भी थोड़ी सी बात करना चाहूँगा, समझाना चाहूँगा कि जो ज़िंदगी में हमेशा पॉजिटिव रहते हैं, पॉजिटिव रहने का मतलब ये नहीं कि हमेशा उनको ज़िंदगी में सच्चाइयाँ, कामयाबियाँ मिलनी है, या हमेशा उनकी ग्रोथ ही ग्रोथ है, मतलब आपने मोहतात रहना है, आपने हमेशा से प्रिकॉशस रहना है, क्योंकि आपकी जो इर्द गिर्द के लोग हैं, शायद आप इतने इल्म वाले हों आप उस चीज़ को न्यूट्रलाइज कर लें, हर इंसान के अंदर इतनी कैपेसिटी नहीं होती कि वो कोई नेमत देखे किसी की तो वो उसको न्यूट्रलाइज कर ले और वो माशाल्लाह कहते, वो बारकअल्लाह कहते, हर किसी का इंसान बारकअल्लाह कह भी दे लफ्जी तौर पे, लेकिन वो दिल से अल्लाह की उस तकसीम के ऊपर राज़ी ना हो। तो बहुत सारे लोग जो होते हैं ना वो उसके ऊपर, अल्लाह की तकदीर के ऊपर राज़ी नहीं होते, वो इतने पॉजिटिव नहीं होते या इतने ज़र्फ़ वाले नहीं होते कि वो उसको खुले दिल के साथ एक्सेप्ट करें। और इंसान की मैं एक छोटी सी आपको साइकी समझाऊं कि एक इंसान का कोई, जब कोई चीज़ नहीं होती ना, दुनियावी एस्पेक्ट से, रूहानी एस्पेक्ट से, ख़ानदानी एस्पेक्ट से, किसी भी एतबार से, जब वो कोई चीज़ देखता है दुनिया में कि अब मेरे पास नहीं, किसी और के पास है, तो ये फितरी एस्पेक्ट है इंसान का, ये फितरत है इंसान की कि वो उसको फील करेगा, लीस्ट वो क्या करेगा, अभी भी वो पॉजिटिव है, वो फील तो करेगा ना। तो वो फील होते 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 हमारी गलती कोताहियों के बाद उसको कहाँ से कहाँ ले जाए। तो इसलिए हमें क्या करना चाहिए, बिल्कितमानी, हमें अपनी गोल सेटिंग्स, हमें अपनी ज़िंदगी छुपा के बहुत गुजारनी चाहिए, और हमें बड़ा, हमें बहुत सोच समझ के बात देखनी चाहिए कि हम अपनी किस नेमत को छुपाएं और कितना छुपाएं और किसको कितना बयान करें। इसमें मैं एक और बात भी आपके सामने रखता हूँ कि देखें जी, एक चीज़ आपके पास एक नेमत है, लेट सपोज, और आप वो काम कर रहे हैं 1-2-3 सालों से कर रहे हैं, तो 3 साल बाद भी आपके पास मौका होगा उसको समझाने का, बताने का, उसको एक्सप्रेस करने का। लेकिन अगर आपने उसको अर्ली स्टेजेस में छुपा दिया, बयान कर दिया, उसको जाहिर कर दिया, रिवील कर दिया, हो सकता है वो चीज़ बचे ना, फिर क्या चीज़ एक्सप्रेस करेंगे, क्या चीज़ बयान करेंगे। तो
तो अगर छुपाएंगे तो उम्मीद है कि 3-4-5 साल में आप उसमें पंजे गाड़े कुछ बना लेंगे अपना मकाम, उम्मीद है। तो आपने हर उस चीज़ को ज़रूर देखना है कि यार आपके पास अल्लाह ताला ने जो नेमत भेजी है उस नेमत को आपने इस एस्पेक्ट से ज़रूर देखना है कि जिसके पास नहीं होगी वो उसको फील करेगा। तो आपने एहसान करना है इस इंसानियत पे। अगर अल्लाह ने आपको कोई नेमत दी है, आप अच्छा खाते हैं, अच्छा पहनते हैं, अच्छा घूमते हैं, तो अपने अपने साथ रखें, अपने अंदर इंजॉय करें, और सोशल मीडिया से लोगों के साथ इंजॉय करने में आप मुक्ति लें, दूर हो जाएं। या तो आप ये काम कर लें कि आप उनके साथ ही वो शेयर कर लें, तो चले समझ में आती है क्या, एक चीज़ आप भी इंजॉय कर रहे हैं, एक चीज़ वो भी इंजॉय कर रहे हैं, ठीक है, ये एलिमेंट समझ में आता है। लेकिन अगर आप ये नहीं कर सकते तो आप खामोश होकर आप क्या करें, अपने साथ रखें। इसकी एक और एक बड़ी प्यारी रिवायत अल्लाह के रसूल की आती है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जब तुम कोई खाना बनाओ, पड़ोसियों के हुकूक में से कि जब तुम खाना बनाओ ना तो उसमें तुम शोर पाए उसको जब कम रखा जाता है तो उसकी खुशबू बहुत ज़्यादा फैलती है, तो अल्लाह के रसूल जब वो कम हो ना उसमें तुम पानी डाल दो, पानी डालोगे तो उसकी खुशबू हवा में नहीं जाएगी, तो तुम्हारे पड़ोसी हो सकता है वो भूखा हो उसकी नाक में ना जाए। दूसरा एक है तो अच्छा बनाओ तो तुम उसको शेयर कर दो, जब शेयर नहीं कर सकते तो उसको छुपा के रखो, अपने हद तक इन्जॉय करो। तो ये हमारी ज़िंदगियों की बड़ी गलतियों में से गलतियाँ हैं कि हम अपना बहुत कुछ जो है वो छुपा के रखते हैं। अच्छा, जब हम छुपाने की बात करते हैं तो कुरान की एक और एक आयत है, उसके अंदर हमें एक फील होता है कि कोई तआरुज़ सा आ रहा है, कोई कॉन्ट्रडिक्शन आ रही है, वो ये कि अल्लाह कुरान में कहते हैं वह अम्मा बिनियामत रब्बिका फहद्दिस, और जो तुम्हारे रब की नेमतें हैं अल्लाह कहता है उसको तुम बयान करो। तो एक आयत ये हो गई वह अम्मा बिनियामत रब्बिका फहद्दिस, दूसरा ये आयत आ गई ला तख़सुस रुया का, या फिर वो जो हदीस आ गई इस्तईनु वाली कि तुम अपनी ज़रूरियात को पूरी करने में छुपाने से ना काम लो, हेल्प लो। तो अब इसको हम कैसे सॉर्ट करेंगे कि एक जगह अल्लाह कह रहा है कि तुम बयान करो और एक जगह तुम अल्लाह कह रहा है कि मत बयान करो या छुपाओ उसको। तो हमें असल में क्या करना है, हमें उस प्लेसमेंट को देखना है कि कहाँ बताने से फ़ायदा होगा हमें और कहाँ छुपाने से फ़ायदा होगा। इन शॉर्ट हमें अपना फ़ायदा देखना है कि कहाँ हमने छुपानी है बात, कहाँ हमने ज़ाहिर करनी है, जहाँ आपको लगे कि हाँ भाई इस चीज़ से अब इतना ज़्यादा जो है ना वो हसद नहीं किया जाएगा या इतना फील नहीं किया जाएगा वहाँ पर आप उसको बयान कर दें। दूसरा क्या है, जब आपको लगे कि इससे हसद किया जाएगा आप उसको क्या करें, छुपा दें। दूसरी बात है कि जो हदीस वाली जो आयत है वह अम्मा बिनियामत रब्बी का हदीस बयान करने वाली, उसका एक एलिमेंट ये है कि जब अल्लाह ताला आपके ऊपर नेमत करें तो उसका इजहार भी होना चाहिए। मतलब क्या है, आप उसको पर्सनली यूज़ करें। बहुत सारे लोगों को मैंने लाइफ में देखा है, मतलब इतनी कंजूसी होती है, बहुत छोटी छोटी चीज़ों पर इंसान कंजूस होता है, और कंजूसी एक तरीके से एक फियर है चीज़ों के कम हो जाने का या ना होने का। तो इंसान एक बैलेंस के साथ रहे, और अल्लाह ताला ने जब कोई नेमत दी है तो अल्लाह के सुन्न फरमाते हैं कि अल्लाह ताला पसंद करता है कि अगर अच्छा कपड़ा दिया है तो इंसान एक अच्छा कपड़ा पहने, ठीक है जी। लेकिन अच्छा कपड़ा पहनना है तो ठीक है आप पहने, लेकिन अब आप उसके शो ऑफ करेंगे कि हाँ जी ये मेरा ब्रांड देखें, मैंने ये पहना, ये मैंने इतने कर लिए, तो डेफिनेटली आपने 15-20 हज़ार की चीज़ पहनी हुई, अगला बेचारा 1,500-2,000 की चीज़ पहना हुआ है, तो जब वो नहीं पहनेगा तो उसको फील आएगा। तो आप पहने, आपको पहनने से कोई मना नहीं कर रहा, लेकिन अपने आप को आप रोक के रखें। इसे कहते हैं सेल्फ कंट्रोल, और इसे कहते हैं ज़र्फ, इसे कहते हैं सब्र, और इसे कहते हैं अपने साथ अपनी ज़िंदगी गुजारना, अपनी खुशी को यहाँ इन्जॉय करना, अपने गम को भी यहाँ रखना, तो ना बताएं ताकि अगला फील ना करें। तो ये दो एलिमेंट्स हैं जिसको हम जो है ना उस प्लेसमेंट के साथ समझ सकते हैं, कहीं हमने कोई चीज़ बयान करनी है और कहीं हमने कोई चीज़ बयान नहीं करनी। आगे याकूब अलैहिस्सलाम कहते हैं कि तुम अपने भाइयों को ये नहीं बताना, वो तुम्हारे साथ बड़ी ज़बरदस्त जो है ना वो प्लॉटिंग करेंगे। और आगे वो कहते हैं इन शैतान ले इंसान अदुव मुबीन, क्योंकि यकीनन शैतान जो है ना वो इंसान का खुला दुश्मन है। और शैतान क्या करता है, देखिए शैतान जो है ना वो किसी कॉन्क्रीट चीज़ को जाके ना एकदम ख़राब नहीं कर सकता। शैतान जो है उसको हमेशा किसी एक्सटर्नल सपोर्ट की ज़रूरत होती है, शैतान को किसी अंदर के भेदी की सपोर्ट होती है हमेशा से। क्योंकि याद रखिएगा आपका नफ्स जो है ना ये एक इंटरनल शैतान है, या आपका एक इंटरनल दुश्मन है, और आपका जो जो शैतान है वो एक्सटर्नल दुश्मन है आपका। तो एक इंटरनल थ्रेट है, एक एक्सटर्नल थ्रेट है। जब तक आप इंटरनली स्ट्रॉन्ग और कॉन्क्रीट नहीं होंगे याद रखिएगा, एक्सटर्नली आपको कोई कुछ नहीं कर सकता। जब भी दुनिया के अंदर हमेशा जब हम दुश्मनी की बात करते हैं, दुश्मन दो किस्म के होते हैं, एक जो होता है जो बिल्कुल ज़ाहिर पे सामने आपकी एनमिटी रखता है, हाँ भाई मैं तुम्हारा दुश्मन हूँ। दूसरा दुश्मन वो होता है जिसे हम मुनाफिक कहते हैं, मुनाफिकत करने वाला, आपके मुंह के ऊपर तो जो है ना वो कहेगा जी हम आपके साथ हैं,
लेकिन जैसे उनके साथ जाएगा कहेगा इन्ना माँ को इन्ना नहन मुस्ताज़िब, हम तो जी मजाक कर रहे हैं उसके साथ। तो जो मुनाफिक होता है ना, हमेशा से जो बड़ी बड़ी एम्पायर्स बर्बाद हुई, इनफैक्ट टीपू सुल्तान की जो जी जो शहादत थी, तो उनकी अगर आप स्टोरी देखेंगे तो वो अंदर के इंटरनल जो अंदर के जो भेदी थे, जो मुनाफिक थे, वो थे जो बर्बाद करते हैं, जिसकी वजह से जो एक्सटर्नल दुश्मन होता है उसको स्ट्रेंथ मिलती है। तो शैतान जो है उन लूप होल्स को, उन पंक्चर्स को, उन इंटरनल जो हमारी गलतियाँ कोताहियाँ या कमज़ोरियाँ हैं उनको पकड़ता है, उसका फिर वो बाहर से आके उसके ऊपर अटैक करता है। मतलब एक उसका इंटरनल जो है ना वार होता है, एक उसका एक्सटर्नल वार होता है। तो शैतान का काम क्या होता है, हम ख़ानदानों की बात करते हैं, शैतान के बहुत बड़े बड़े वारों में से एक बड़ा वार ये है कि शैतान का काम है ख़ानदान तोड़ना। और क्योंकि हम माशाल्लाह पाकिस्तान का हमारा जो कल्चर है और हमारा जो मुस्लिम माशरा है उसके अंदर हमारी जो ख़ानदान की जो रिवायतें हैं, हमारे जो नॉर्म्स, हमारे जो वैल्यूज़ कल्चर्स हैं बहुत स्ट्रॉन्ग है। साथ खाना खाना और इसी तरीके से हमारी जो ईद की नमाज़ें हैं, ईद की जो गैदरिंग्स हैं, फिर फैमिलीज़ का आना, मतलब हम उन एक कुंबे वाला जो कॉन्सेप्ट है, आप वेस्ट के अंदर देखें कुंबा शुंबा क्या होता है, उनको बेचारे को कुछ नहीं पता, वो अकेले रहने उनके यहाँ अकेले रहना बहुत ज़्यादा, और हमारे यहाँ साथ साथ बिल्कुल साथ रहना बहुत ज़्यादा इनक्रेज किया जाता है। तो ये शैतान के बड़े हथकंडों में से एक है कि वो हमारे ख़ानदानों को तोड़ना चाहता है। तो जब भी फैमिली रिलेशनशिप की बात आए, सिबलिंग्स की, बहन भाइयों की बात है, तो बी केयरफुल अबाउट इट लिटरली। मतलब आपको बड़ा दरगुजर करना पड़ेगा, आपको बड़ा देखना पड़ेगा अगर आप पॉजिटिव साइड पे हैं। अगर आप नेगेटिव हैं तो आपको जो है ना फिर आपको इल्म चाहिए, फिर आपको अल्लाह की तकदीर पढ़नी पड़ेगी, फिर आपको सब्र देखना पड़ेगा और अल्लाह रज़ा बिल कलील होना पड़ेगा कभी कभी, कि आपके पास कम भी है फिर भी आप राज़ी हो, तो आप बड़ा जो है ना ज़र्फ़ वाला एस्पेक्ट दिखा सकते हैं। तो शैतान का काम क्या ख़ानदानों में, इन शैतान यंज़ुक बैनहुम, शैतान क्या करता है हमेशा बंदों के दरमियान, लोगों के दरमियान झगड़ा डालता है। ये शैतान की जो है ना हमेशा से नीच हरकतों में से एक हरकत है कि वो भाई हों, वो बहनें हों, बहन भाई हों, माँ बाप हों, तो वो हमेशा उसके अंदर कोई ऐसी बात करेगा कि उनके अंदर कोई तोड़ पैदा हो, कोई तफरीक पैदा हो। इस हद तक एक रिवायत में आता है शैतान जो है ना अपना तख्त लगाता है समंदर के ऊपर, और उसके जितने भी चीले हैं दुनिया में उन सब की इसकी जो है ना महफिल लगती है, फिर हर कोई अपने कारनामे सुना रहा होता है, हमने ये फलां ये कत्ल करवा दिया, फलां ये काम कराया, उसको ऐसा बहका ये कराया। तुम अजीब आहद हुकुम, फिर एक शैतान आता है और आके कहता है उसका चीला कि माँ तरक तू हत्ता फरक तू बैना हूँ व बैना इमरती, कि मैंने एक शख्स को इतना बहकाया, इतना बहकाया, इतना बहकाया उसकी बीवी के मामले में, यहाँ तक कि मैंने उन दोनों के दरमियान जुदाई डलवा दी, मतलब डिवोर्स करा दी। अब पहले वाले जितने भी चीले जो होते हैं उनको तो शैतान कहता है हाँ जी बहुत अच्छा काम किया, इस वाले को है ना वो अपनी उस तख्त से उठ के उसको जो है ना कहता है कि हाँ भाई तुमने बड़ा ज़बरदस्त काम किया, तुमने क्या कर दिया, तुम्हें तफरीक डलवा दी। और याद रखेगा चाहे वो मियाँ बीवी में तफरीक हो, चाहे वो ख़ानदान में तफरीक हो, चाहे वो भाइयों में तफरीक हो, चाहे वो बहन भाइयों में तफरीक हो, चाहे वो कज़न्स में हो, किसी भी एक्स वाई ज़ेड हमारी एक्सटेंडेड फैमिली में हो, ये लिटरली बता रहा हूँ ख़ानदान तोड़ने का मतलब एक नस्ल तोड़ना। और ये जो हमारी लिनेजेस चल रही है ना, जो हमारा शजरा नसब चल रहा है, और अगर हमसे जुड़ के बैठे हैं, ये शैतान की हार है बहुत बड़ी। क्योंकि शैतान क्या कहता है कि तुम टूटो तो तुम अलग होगे ना, तुम उस क्लैन के साथ नहीं होगे, तुम उस फैमिली सिस्टम के साथ, तुम अकेले होगे तुम्हें हंड करना बहुत आसान है। तो जब हम अपनी उस लिनेज के साथ जुड़े हुए हैं, जैसे हमें अपने वालिद का भी पता है, अपने दादा का भी पता है, परदादा का भी पता है, चचा का भी पता हो, ताया का भी पता हो, फिर दुनियाल साइड पे भी हमें जो हमारी फैमिलीज हैं उन सब का हमें पता हो, ये हमारी एक स्ट्रेंथ है जो हमें हमारे जो ख़ानदानी जो रिवायतें हैं, जो रीत और रिवाज हैं, उनसे हमें जोड़ के रखती हैं, और ये शैतान को तोड़ने में बहुत कारगर होती है। तो शैतान इस वजह से हमेशा क्या करता है, हमें हमारे दरमियान, चाहे वो मियाँ बीवी हों, चाहे हमारे और फैमिली के जो मेंबर्स हैं उनके दरमियान, हमेशा से वो तोड़ डालने के, तफरीक डालने के है ना उसका ये हथकंडा रहा है। तो इस बारे में हमेशा से आपने जो है ना बड़ा देखभाल के समझ के, अगर आप पॉजिटिव साइड पे हैं या फिर अगर आप सेंसिबल साइड पे हैं जहाँ फील कर सकते हैं कि देखें अगला क्या गलती कर रहा है और आपने उस गलती को किस तरीके से मनूवर करना है, आपने उस गलती को किस तरीके से
न्यूट्रलाइज़ करना है, तो ये न्यूट्रलाइज़ करना आपको आना चाहिए, और ये इल्म के बगैर नहीं आ सकता। जब आप जो है ना अल्लाह ताला की हिकमतों को समझेंगे, जब आप फिक्र और गहराइयों को समझेंगे बातों की, जब आप ख़ानदानों के अंदर और ख़ास तौर पर रिश्तों की अहमियतों को समझेंगे, और क़यामत के दिन एक हदीस के अंदर आता है यही क़तअ रहमी और सिला रहमी के मुतालिक, कि ये जो रहम, ये जो फैमिली के हमारे जो रिश्ते होते हैं ना, अल्लाह फरमाते हैं कि जो उसको तोड़ेगा, जो ख़ानदानों को तोड़ेगा, जो रिश्तों को तोड़ेगा, मैं उसको तोड़ दूँगा, जो इसको जोड़ेगा वसलहुल्लाह, अल्लाह ताला उसको जोड़ेगा। तो जोड़ने वाला बने, तोड़ने वाला ना बने। और इसका ये मतलब नहीं है कि आपको तकलीफ़ नहीं दी जाएगी, आपको आपके पास मुसीबतें नहीं आएंगी, आपको लोग हर्ट नहीं करेंगे, या आपके साथ जो है ना हमेशा इंसाफ होगा, ज़रूरी नहीं है। इसके लिए इंसान को बड़ा ज़र्फ़ चाहिए होता है जोड़ने वाला बनने के लिए। तो हमेशा जोड़ने वाले बने, जुड़ने वाले बने, तोड़ने वाले नहीं बने। तो यहाँ पे अपने सेशन को इंशाल्लाह क्लोज़ करेंगे। कल की आयत में हम इंशाल्लाह जो याकूब अलैहिस्सलाम ने जो ताबीर दी थी इस ख्वाब की, उसको हम डिस्कस करेंगे, और उसके बाद जो फर्दर हमारी जो आयत हैं उस तरह हम चलेंगे। तो तब तक के लिए इंशाल्लाह इजाज़त दें, और आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। सब आप लोगों ने जो है सलाम भेजा जी सबके लिए, वालेकुम सलाम। अच्छा, एक ऐसे पुरानी ट्रेजिडीज़ के ख्वाब आज भी आते हैं, और उसका असर सुबह उठने के बाद होता है, देर तक होता है, प्लीज़ वजाहत कीजिए। डेफिनेटली आपकी जो मैंने बताया ना, जो ख्वाब होते हैं, कभी कभी आपने वो शेर सुना होगा, याद माजी अजाब है या रब छीन ले मुझसे आपदा मेरा। कभी कभी जो ख्वाब होते हैं हमें हॉन्ट करते हैं माजी के, वो भी हम डिपेंड करता है उसकी इंटेंसिटी कितनी है, ठीक है जी। तो वो जो पुरानी ट्रेजिडीज़ हैं वो डेफ़िनेटली आपको हॉन्ट करेंगी, और आप ख्वाबों के अंदर वो सब कुछ होगा, हम इस बात को एक्सेप्ट करते हैं। और अगर नहीं भी होगा, शैतान उसके साथ ज़रूर खेलेगा और आपको जो है ना गमगीन करने की कोशिश करेगा। तो बात ये नहीं है कि ज़िंदगी में अच्छा इंसान हो या बुरा इंसान हो, उसके साथ मसले मसाइल होंगे नहीं होंगे। बात यह है कि वो किसी भी इंसिडेंट को, किसी भी ट्रेजिडी को डील कैसे करता है, और कितनी जल्दी उसको मरहम लगाता है। और मरहम लगाने का मतलब ये नहीं कि उसके स्कार्स जो हैं या उसके जो निशान हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, जब उसका पेन ख़त्म हो जाता है, निशान बाकी रह जाते हैं। ये अच्छी एक एग्ज़ाम्पल है। तो कितना जल्दी आप किसी ज़ख़म को जो ना मरहम देते हैं और उसका मदावा करते हैं, ये चीज़ बहुत मैटर करती है। तो अगर आपको ये इतनी ऐसी ट्रेजिडीज़ वाले ख्वाब आ रहे हैं, मतलब आप शायद उसके उस हौलनाकी से शायद निकल नहीं सकें उस तरीके से, तो अल्लाह को स्टडी करें, अल्लाह की सिफात को स्टडी करें, अस्मा सिफात को स्टडी करें, अल्लाह की तकदीर को स्टडी करें, इंशाल्लाह बहुत जल्द आप जो है ना उससे निकल जाएंगे। तो इंशाल्लाह कल तक के लिए इजाज़त दें। एक और सवाल आ गया जी फाद मंसूर साहब का, अगर रहम के रिश्ते टॉक्सिक हो देन कैसे डील करें? बहुत सब्र करना पड़ता है मेरे भाई, बहुत सब्र करना पड़ता है। ये सब्र एक एलिमेंट है, और उनको न्यूट्रलाइज़ करना एक एलिमेंट है। मतलब कभी कभी न्यूट्रलाइज़ करने के लिए आपको कभी कभी थोड़ा सा दूर भी जाना पड़ता है, टेम्प्रेरी वक्ती तौर पे थोड़ा सा आप दूर जाएंगे, तो उससे भी आप जो है ना उनको न्यूट्रलाइज़ कर सकते हैं। ये आपने देखना है कि आपके रहने से रिश्ते बचेंगे, आपके दूर रहने से रिश्ते बचेंगे। तो कभी कभी दूर रहने से भी रिश्ते बच जाते हैं, कुछ लोग जो है ना वो बाज नहीं आते, तो ऐसे में शरीयत ये कहती है दूर हो जाएं हम। लेकिन देखें, फिज़िकली साथ रहने का मतलब ये नहीं होता कि जी आप, मतलब एक इंसान दूर है, फिज़िकली साथ नहीं है तो उसने रिश्ता तोड़ दिया, नहीं। रिश्ता तोड़ने का मतलब ये है कि वो दिल का जो एक रिश्ता होता है ना, जहाँ पे आप उसको याद रखते हैं, जहाँ पे आप हाल अहवाल पूछते हैं, जहाँ पे आप दिल देते हैं, तो आपने वो नहीं तोड़ना। तो कभी कभी एक इंसान टॉक्सिक बन रहा है, तो आप फिज़िकली दूर हो जाएं, मेंटली और रूहानी एस्पेक्ट से स्पिरिचुअली दूर ना हो, ठीक है जी। बड़ा सिंपल सा फार्मूला है। तो लेकिन आपने आप रिश्ता तोड़ नहीं सकते, आप खता ताल्लुक ही नहीं कर सकते, और खता कलामी नहीं कर सकते आप, ठीक है जी। तो इजाज़त है, मुझे टाइम भी हो गया ऑलमोस्ट, अल्हम्दुलिल्लाह। तो कल के सेशन के साथ इंशाल्लाह फिर हाज़िर होंगे। अल्लाह ताला हमारा हामी व नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।